हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y56 एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है, स्पीकर में से साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, तो इसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ना कुछ कन्फर्मेशन यहाँ पे कर लेनी है कि अगर आपका मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ अगर चालू है, ब्लूटूथ अगर किसी भी डिवाइस से अगर कनेक्टेड है आपका ब्लूटूथ, ठीक है, तो आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है ना। तो आपको ये बंद करके रखना है अगर कनेक्टेड है किसी दूसरे डिवाइस से तो। और दूसरा आपको ये भी कंफर्मेशन करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन कहीं साइलेंट मोड पे एक्टिवेट तो नहीं है। अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो उसे बंद कर दीजिए, ठीक है। अगर साइलेंट मोड का बटन यहाँ पे नहीं मिलता है तो आप ये वॉल्यूम बटन दबाएंगे ना साइड का, तो ये बेल आइकन आता है, बेल आइकन पे इस तरीके से क्रॉस लगा होगा, इसे आपको हटा देना है क्रॉस को, ठीक है। ये नॉर्मली बेल हो जाएगी तो आपके मोबाइल फ़ोन से रिंगटोन की आवाज़ आएगी। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक कंफर्मेशन और करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन कहीं DND चालू तो नहीं है, यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब कहीं ऑन तो नहीं है आपका स्टेटस बार में, ठीक है। ये आप देख लीजिए, ठीक है। अगर ये चालू हो तो इसे बंद कर दीजिए, ठीक है। अगर DND आपको स्टेटस बार में नहीं मिलता है तो आपको करना है क्या है, मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना ये नीचे की साइड ये मिल जाएगा, ये साउंड एंड वाइब्रेशन सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये मिल जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन, इसे सेलेक्ट करना है। इसके अंदर अगर डू नॉट डिस्टर्ब के सामने वाला बटन अगर आपका ऑन है ना, ब्लू कलर में ऑन है, तो इसे आपको ऑफ कर देना है, ठीक है ना। तो कई बार ऐसा होता है ना कि हमारा ये साइलेंट मोड एक्टिवेट होता है, डू नॉट डिस्टर्ब चालू रह जाता है, ब्लूटूथ हमारा किसी भी डिवाइस के साथ कनेक्टेड रह जाता है, तो जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अब ऊपर की साइड से स्पीकर और नीचे की साइड से आपको स्पीकर, ये दोनों जगह से साफ कर लेना है, ठीक है ना। तो हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है ना। कई बार ऐसा होता है ना हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी जमा हो जाती है, ठीक है ना। तो इसे हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, नहीं तो अंदर के इसके स्पीकर के पार्टिकल डैमेज हो सकते हैं, बिल्कुल ही खराब हो सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हल्के हाथों से साफ करना है, इससे भी आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना है कि अपने फ़ोन को एक बार जो है रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। रीस्टार्ट देखिए कैसे करेंगे, मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन दे रखा है इसे आपको उंगली से दबा के रखना है। तो स्क्रीन के सामने एक छोटा सा पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन दे रखा है। रीस्टार्ट पे टैप करेंगे तो इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी दूर हो जाती है रीस्टार्ट करने से। जैसे कि हमारा मोबाइल फ़ोन हैंग करता है, स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम होती है, नेटवर्क की दिक्कत होती है, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना है कि एक बार आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन का सिस्टम यहाँ पे चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पर सिस्टम अपडेट चेक कैसे करेंगे, देखिए मोबाइल फ़ोन का आपको सबसे पहले तो इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम अपडेट का, इसे सेलेक्ट करना है। इस पेज में अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या ऑप्शन नजर आता है तो उसे आपको अपडेट कर देना है, ठीक है ना। सिस्टम अपडेट होने में 5 से 10 मिनट या आधा घंटा भी लग सकता है। अपडेट का प्रोसेस आपको पूरा कंप्लीट कर लेना है। सिस्टम अपडेट हो जाएगा तो आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आपको इसके बाद अगला प्रोसेस यहाँ पे करना है क्या है, क्या एक बार जो अपने मोबाइल फोन को रीसेट कर देना है, ठीक है। अगर जरूरत पड़े तभी आपको रीसेट करना है। देखिए आपको रीसेट करने के लिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम का ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करेंगे तो आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा, ठीक है। और आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। रीसेट करने से पहले आपको 2 बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। रीसेट करने से पहले पहली बात तो ये कि आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है ना, जैसे कि फोटो, वीडियो, ऑडियो, डॉक्यूमेंट, जो कुछ भी डेटा है आपके फोन में, वो पहले आपको किसी दूसरे मोबाइल फोन में, कंप्यूटर, लैपटॉप, कहीं पर भी आप उसे ट्रांसफर कर लीजिए, ठीक है ना। पहले ये काम आपको पहले करना है। और दूसरा काम ये ध्यान रखना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड भी पहले से लिख के रख लेना है, कहीं पर भी नोट करके रख लीजिए ताकि आप उसे दोबारा अपने फोन में लॉग इन कर पाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर ये सारे प्रोसेस आप फॉलो करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम जो है स्पीकर की सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस फॉलो करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना है कि अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर आपको चले जाना है, वहां पर आपको अपना मोबाइल फोन दिखा देना है, वो आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देंगे। हो सकता है कि आपके मोबाइल फोन का स्पीकर खराब हो गया हो, ठीक है ना। हो सकता है कि आपके मोबाइल फोन का हार्डवेयर में कोई दिक्कत हो, ठीक है। तो जितने प्रोसेस मैंने आपको बताए ये मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए आपके स्पीकर की साउंड प्रॉब्लम सॉल्व करने के तरीके बताए हैं। और यहाँ पर अगर आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में अगर कोई दिक्कत है तो आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।